पर बहुत ज़्यादा पानी आया हुआ है। कोई अल्फाज नहीं है पास कहने के लिए कि क्या कहें इस पर। बस अल्लाह पाक से दुआ है, अल्लाह पाक अपनी रहमत करे, अल्लाह पाक हम सबको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे, अल्लाह पाक हमें इन मुश्किल दिनों से निकाले। आमीन सुम्मा आमीन।